बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी ट्रैक्टर है जी MF 385 2007 मॉडल है। परकन इंजन में है, फुल परकन ट्रैक्टर फॉर सेल है। इसकी आपको कंडीशन दिखाते हैं। टोटल इसका कलर वगैरह जेन्युइन है, तो ये इसका चेसी का रिव्यू आप कर सकते हैं। इधर ये रोशनी की थोड़ी इस साइड पे सूरज डायरेक्ट आ रहा है, जिसकी वजह से आपको वाज़े नज़र नहीं आ रहा, लेकिन आगे वाली साइड से आप इसकी शो वगैरह का कलर चेक कर सकते हैं। चेसी का कलर इस साइड से आपको अच्छी सही जो है वो नज़र नहीं आएगा। बाकी ये मॉडिगार्ड और टायर इसके देख सकते हैं जी, गुडियर कंपनी के टायर हैं। ये रिम वगैरह इसके देख सकते हैं, रिम बिल्कुल साफ़ कंडीशन में। और ये बैक साइड है जी टायरों की, इस साइड से आप चेक कर लें। ये गुडियर के टायर हैं और तकरीबन पक्की कंडीशन अगर कहें तो आधी आधे से कुछ अच्छी नज़र आ रही है। वैसे बैक साइड पे हुक वगैरह लगी हुई है, ये टूपें वगैरह इसकी देख सकते हैं। और ये दूसरी साइड वाला टायर है, टायर देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ है। और ये इसकी छत वगैरह देख सकते हैं, मॉडिगार्ड इसका चेक कर लें। तो इस साइड पे आते हैं, इस साइड से आपको इसका कलर वगैरह चेक करवाते हैं। इस साइड से सही नज़र आएगा, क्योंकि इधर डायरेक्ट सूरज नज़र नहीं आ रहा, सूरज की रोशनी डायरेक्ट नहीं है। बम्पर इसको अच्छा लगा हुआ है, छत लगी हुई है, हुक वगैरह लगी हुई है। बाकी ये फ्रंट वाले टायर ज़्यादा अच्छे हैं। और ये है जी इसका चेसी का कलर, ये देख सकते हैं आप। तो ये आपको ट्रैक्टर का मुकम्मल जो है रिव्यू करवाया जी। कंडीशन वगैरह आपके सामने है। कलर इसका अपना है, जेन्युइन है, बहुत ज़्यादा कलर नहीं है लेकिन अपने मॉडल मुताबिक है। बम्पर लगा हुआ है, छत लगी हुई है, हुक लगी हुई है, नंबर इसको पंजाब का लगा हुआ है। ये हो गया क्लियर। इंजन वगैरह फुल टाइट है, क्रंक इसकी स्टैंडर्ड पे है। बाकी कंडीशन आपके सामने है। इसकी प्राइस डिमांड की बात करें तो 13,75,000 रुपये डिमांड है। कमी बेशी जो है मौके पे हो जाएगी। मोबाइल नंबर नोट कर लें 0347 140 74 41। इस नंबर पे आपने रब्ता करना है, आपको मुकम्मल एड्रेस भी मिल जाएगा और मौके पे आएंगे तो इसमें कमी बेशी भी हो जाएगी। तो ट्रैक्टर अभी फ़िलहाल जिस जगह खड़ा है जी, तहसील दपालपुर, ज़िला उकाड़ा। इस जगह जो कोई दोस्त आना चाहे दपालपुर आ सकता है, रब्ता करके आए और मौके पर इंशाल्लाह कमी बेशी हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।